आई लव यू मेरी जान। कहाँ पे थी? वो एक्चुअली आप आलिया भट्ट हो क्या? तो हो भी नहीं सकती आलिया भट्ट तो। एक्सक्यूज मी, वो एक्चुअली यहाँ पे जवाहर सर्किल कौन सी साइड है? सामने गेट जाना है क्या आपको? हाँ, पत्रिका गेट। सीधे जाके राइट है। एक सेकंड, इसको पकड़ सकते हो आप लोग? अभी मजा आएगा ना भिड़ो। हाँ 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 बहुत पैसा आपने